अजून एक व्हिडिओ काढतात. हा का इकडे उभा आहे. धर्मेंद्र जी ओ मैडम साइड हो सर विनोद ओ सर बटा ना आपल्याकडे येईल ना. ये ढकलू नको हिमांशू. आपको बता दूं कभी लगातार और सुबह से बॉलीवुड के कई सेलेब्स आ रहे हैं उनके अंतिम दर्शन के लिए. शाहरुख खान आए थे वो दिलीप कुमार के घर पर. जॉनी लीवर मैं आपको बता दूं जॉनी लीवर अभी भी आए हुए हैं. वो भी अंतिम दर्शन के उनके घर के अभी जा रहे हैं. आप देखें. हाँ भाई. विद्यार्थी